हाँ 800 कम नहीं हो, कितना देर पे? आधा घंटा कम नहीं हो, कम नहीं हो। कितना में देते हैं ये बोलिए ना। 800 भाड़ा मिलेगा 800। रूम किधर? सामने इधर कितना देर का? आधा घंटा। आधा घंटा 300 वाला नहीं मिलेगा क्या? काय के लिए आता है तुम लोग इधर फालतूगिरी करने के लिए? नहीं देगा तो कितना? 800 इधर आधा घंटा। कैसे दीजिएगा सर्विस? अच्छा दीजिएगा। मोबाइल देखना? नहीं कितना कस्टमर ना वीडियो बना के मेरे बाबा कस्टमर का बोल। 800 बहुत ज़्यादा हो गया। सर्विस कैसे दीजिएगा? 800 बहुत ज़्यादा। देखिए तो